वेलकम बैक टू आवर चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ टू सेट अलार्म क्लॉक, यानी कि इस फोन में अलार्म क्लॉक सेट कैसे करें। अलार्म सेट करने के लिए सबसे पहले आपको क्लॉक एप्लीकेशन को ढूंढना होगा, जो कि Realme का सिस्टम ऐप में से एक है। क्लॉक एप्लीकेशन का लोगो कुछ इस तरह का दिखता है। इसे ओपन करने के बाद आपके सामने चारों ऑप्शन आएगा। फिलहाल इस वीडियो में हम अलार्म क्लॉक सेट करना सीखेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अलार्म सिलेक्टेड है। एक नया अलार्म सेट करने के लिए प्लस आइकन पे क्लिक करना होगा। प्लस आइकन पे क्लिक करते ही एक नया अलार्म पेज ओपन हो जाएगा। मान के चलिए मैं सुबह 8:30 पे अलार्म सेट करना चाहता हूँ, तो यहाँ से 8 चूज़ करना है। नेक्स्ट 30 मिनट चूज़ कर लेंगे। उसके बाद रिंग वंस, मतलब ये अलार्म सिर्फ एक दिन के लिए सेट हो रहा है। अगर आप कस्टम पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे एवरी संडे, एवरी मंडे ऐसे ही करके हफ्ते में एवरी डेज चूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट अलार्म नेम पे टैप करके आप किस पर्पस इस अलार्म को सेट करना चाहते हैं वो यहाँ पे लिख के रख सकते हैं। उसके बाद रिंगटोन में जाके आप अपना पसंदीदा अलार्म रिंगटोन को चूज़ करके सेट कर सकते हैं। इन सारे डिटेल्स को सेट करने के बाद राइट टॉप कॉर्नर टिक आइकन पे क्लिक करके अलार्म सेट कर देंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में अलार्म सेट हो चुका है। इस तरीके से आप प्लस आइकन पे क्लिक करके मल्टीपल अलार्म जोड़ सकते हैं। अगर यहाँ से किसी भी अलार्म को आप डिलीट करना चाहते हैं तो उसे सिलेक्ट करके आप डिलीट भी कर सकते हैं। दोस्तों अब मैं आपको अलार्म के अंदर कुछ सेटिंग्स के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स करने के लिए 2 डॉटेड लाइन जो दिख रहा है यहाँ पे क्लिक करके सेटिंग्स में आना होगा। रिंग ड्यूरेशन पे क्लिक करके अलार्म कितने समय तक बजेगा, 1 मिनट या 5 मिनट, और चूज़ कर लेंगे। इंटरवल, इसका मतलब है जिस टाइम पे आप अलार्म सेट करेंगे उसके बाद एवरी 5 मिनट अलार्म बजते जाएगा। अगर आप अलार्म क्लॉक को बंद नहीं करते हो तब। यहाँ पे टाइम 3 सिलेक्ट है, मतलब एवरी 5 मिनट इंटरवल 3 टाइम अलार्म बजेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना फ़ोन में अलार्म क्लॉक सेट कर सकते हैं। उम्मीद करते हो कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।